तो ये गाइस कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप अच्छे हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन के अंदर कोई भी नंबर डायल करते हैं, डायल पेड में 1 2 3 4 5 6 करके, तो आपका नंबर जब डायल होता है तो आपको एक साउंड सुनाई देता है कि आपका टोन बजती है। आपके नंबर जब आप डायल करते हो तो उस टोन को आप कैसे बंद करते हैं, जिसको डायल पेड टोन भी कहा जाता है। तो गाइस वीडियो प्लीज काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाली है। सिंपल सिंपल स्टेप्स में आपको देखने और फॉलो करने हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हो। चलिए सबसे पहले हम अपनी फ़ोन की सेटिंग में चलते हैं। सेटिंग में जाने के बाद गाइस यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पर वो क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे, इसके बाद गाइस यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको, जो कि यहाँ पे सिंपल तरीके से एक ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पे एडवांस सेटिंग्स के ऊपर गाइस हैप्टिक्स एंड टोन, इस पर वो क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको डायल पेड टोन, इसको आप ऐसे इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। आई होप कि आप समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को कर लें सब्सक्राइब। कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट करेंगे, हम उसका रिप्लाई आपको कर देंगे। तो गाइस हम मिलते हैं आपसे फिर किसी अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए गाइस बाय बाय एंड टेक केयर। प्लीज़ गाइस अगर आपने चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।